अल हिंद दवाखाना आपका स्वागत करता है। दोस्तों, आज आपकी खिदमत में खांसी के लिए एक बेहतरीन नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसको आप घर पर बड़ी आसानी से बना सकते हैं। बल्कि सर्दी के मौसम में यह हर घर में होना जरूरी है। नुस्खा बताने से पहले आपसे छोटी सी दरखास्त है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और जरूरतमंद तक शेयर जरूर करिएगा। इस नुस्खे में लेना है आपको 2 चुटकी अदरक पाउडर, 2 चुटकी हल्दी पाउडर, 2 चुटकी मुलेठी पाउडर, थोड़ा सा गुड़ का पाउडर और 5 बूंद सरसों का तेल। इन सबको मिलाकर गोली गोली बना ले और इसको सुखाकर किसी कांच के जार में महफूज कर ले। खांसी होने पर 1 से 2 गोली मुंह में डालकर चूसे। बच्चे के लिए 1 गोली, बड़ों के लिए 2 गोली चूस कर खाएं। उम्मीद करता हूँ आपको यह जानकारी आपको बेहद पसंद आएगी। फिलहाल के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा और जरूरतमंद तक शेयर जरूर कीजिएगा। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। तंदुरुस्ती हजार नेमत है। हम आपकी तंदुरुस्ती की दुआ करते हैं। खुदा हाफिज। अलविदा दोस्तों।